देखिए गाइस, एक बार में दो दो लेके जा रहा है। बोला ठेकेदार साहब बोले एक उठाने के लिए, ये दो दो उठा के जा रहा है। ऑपरेटर बहुत अच्छा है। देखिए, और एक बार में दो दो रख दिया। अब आएगा साइड से दो उठाएगा। गाड़ी अच्छा चलाता है। ये दो दो ब्लेड से चापना पड़ता है। चापा तो एक बार में दो, और एक बार में दो